बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सुबह का सलाम, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है आप सबके? आज हम मौजूद है दीर में। ये आपका जंक्शन है, वहाँ जाने के लिए या आप कुमराट चले जाएं या आप चित्राल चले जाएं या कैलाश चले जाएं। मौसम की सूरत हाल है कि बारिश शुरू है, रात से बारिश है। हमारा प्रोग्राम कुमराट जाने का था, मगर हालात वाक़यात ने जाने नहीं दिए। तो पीछे देखें बादल ये रोड का तरफ है, गालिबन नीचे मीर का बाज़ार है और ये हमारा होटल है। जबरदस्त। अल्लाह हाफ़िज़।